इम्पिंजमेंट आ रही है, जस्ट स्लिप है, रिलैक्स। ढीला छोड़ दे सर को जी। पॉपिंग साउंड महसूस की है आपने? ठीक है। कैमरे में हो सकता है कि इसकी आवाज ना आ सके क्योंकि ये इतनी ऑडिबल नहीं होती। रिलैक्स रिलैक्स रिलैक्स, ओके गुड, रिलैक्स, ठीक है, रिलैक्स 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 रिलैक्स, ओके। तो जी इनकी ये नेक की एडजस्टमेंट हम लोगों ने कर दी है। अब स्पाइन की एडजस्टमेंट की तरफ आते हैं। करवट ले लें मेरी तरफ जी, नीचे वाली टांग सीधी कर दे, ऐसे रिलैक्स। इसको बेंड करना है, जिस्म को बिल्कुल ढीला छोड़ दे, ढीला छोड़ दे, ऐसे रिलैक्स, ठीक है, ओके ओके, रिलैक्स, ठीक है। तो जी जिनको लो बैक पेन का इशू है या लंबर पे L4 5 पे डिस्क स्लिप का या डिस्क बल्ज का कोई भी प्रॉब्लम है तो उसके लिए हम ये लंबर की एडजस्टमेंट करते हैं और इसे पोस्टर को देखना पड़ता है। रिलैक्स रिलैक्स, ढीला छोड़, ठीक है।